तो ये मैजिकल ऑयल जरूर अपने बच्चे के पैरों पे लगाना और उसको रात के टाइम सॉक्स पहना के सुला देना। तो इसको हम बनाएंगे कैसे? पहले हमने एक पैन में मस्टर्ड ऑयल लेना है, उसमें हमने थोड़ी सी लहसुन की कलियां डालनी है, उसके बाद उसमें हम लौंग डालेंगे, थोड़ा सा मेथी दाना और फिर थोड़ी सी अजवाइन, और इसको अच्छे से हमने गरम कर लेना है। जब ये ल्यूकवार्म हो जाए इसको हमने छान लेना है। जब बच्चे को खांसी जुकाम बॉडी एक हो रहा है, बच्चे की तलियों पे हल्के हाथ से हमने मसाज करके उसको सॉक्स पहना के रात के समय सुला देना है। और ये बहुत ही मैजिकली रिजल्ट देता है क्योंकि ये ट्राइड एंड टेस्टेड है। मेरे काफी पेशेंट्स इसको यूज करते हैं।